अर्पित गुरु चरणों निर्मोह बने जीवन सारा। मणिरत्नों से मुकुट सुशोभित देव झुकाते माथा है। पाप तिमिर का नाश करे जो युग के आदि विधाता है। भव सागर में डूब रहे जो मात्र सहारा आप रहे। नाभिराय सुत आदिश्वर के चरणों में मम माथ रहे, चरणों में मम माथ रहे। द्वादशांग के तत्वबोध से जिन जिन की मति जागी है। शत इंद्रों की स्तुति ही तो जन जन की अनुरागी है। तीन लोक आनंदित होते प्रभु की भक्ति करने से। प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ को नमन करो शुभ भावों से, नमन करो शुभ भावों से। सिंहासन देवों से पूजित प्रभु की यह सब महिमा है। बुद्धिहीन हो करके फिर भी संस्तवन तेरा करना है। जल में जैसे चंद्रबिंब को अबोध बालक पकड़ रहा। लज्जा छोड़ी भाव लगाया, प्रभु पद में मन लगा रहा, प्रभु पद में मन लगा रहा। हे गुण सागर चंद्रकांति सम रूप आपका भावान। सुर गुरु भी सामर्थ्य न रखता करने तेरे गुण का गान। प्रलय काल की तीव्र वायु से उछल रहे जंतु भरपूर। अपने बाहुबल से तरता और न ऐसा कोई सूर, और न ऐसा कोई सूर। भक्ति के वशीभूत हुआ मैं, भव्य भक्ति करने आया। नहीं शक्ति है मुझ में मुनिवर, फिर भी साहस कर आया। सिंह के सन्मुख शिशु रक्षा को बिना विचारे मृग जाति। बस प्रीति के वशीभूत वह आत्मबलि ना भय खाती, आत्मबलि ना भय खाती। हंसी हंसी का पात्र बनूंगा अल्प ज्ञानी विद्वानों से। भक्ति मुझे वाचाल कर रही, प्रेरित करती मन वच से। बसंत ऋतु तो जब भी आती, आम्र मंजरी खिल उठती। निमित्त पाकर कोयल देखो, मीठे मीठे स्वर करती, मीठे मीठे स्वर करती। नाथ तुम्हारे स्तवन से ही खुलते भव बंधन के पाश। क्षण भर में ही हो जाता है जीवों के कर्मों का नाश। तीन लोक का घोर तिमिर जब भौरे जैसा काला हो। सूर्य किरण के आने से ही छिन्न भिन्न उजियाला हो, छिन्न भिन्न उजियाला हो। अल्प बुद्धि हूँ मैं तो माना, पर रचना प्रारंभ करूं। प्रभु प्रभाव से मेरी भक्ति सचन मन आनंद भरूं। कमल पत्र पर जब भी देखो, ओस बूंद जब गिरती है। मोती सम वह चमक रही है, जन जन के मन हरती है, जन जन के मन हरती है। दूर रहा यह संस्तव तेरा, जो कि पूर्ण निर्दोष रहा। नाम आपका जो भी जपता, भव बंधन से दूर रहा। नभ में रहता सूर्य किरण भी, स्वयं प्रभा फीका करता। उसी प्रभा से कमल पुष्प जो प्रमुदित होकर है खिलता, प्रमुदित होकर है खिलता। हे जगभूषण भूतनाथ प्रभु सद्गुरुओं के, हे गुरुवर भक्त तिहारे तेरे सम हो नहीं कोई
उन धनिकों की सेवा से, उन धनिकों की सेवा से। बिना पलक झपकाए देखो आत्म सुख जब मिलता है, अन्य कहाँ संतोष मिलेगा, सच्चा सुख जब मिलता है। क्षीर सिंधु का नीर पिया हो, मीठा मीठा वह जलपान, लवण समुद्र का खारा पानी, पीना चाहे कौन पुमान, पीना चाहे कौन पुमान। क्षेत्र लोक सुंदरतम प्रभुवर, अहो रूप तुमने पाया, निर्मल राग रहित अणुओं से रची गई सुंदर काया। उतने ही परमाणु थे वे जिसमें आप रचे स्वामी, नहीं दूसरा पृथ्वी पर है सबसे सुंदर जगनामी, सबसे सुंदर जगनामी। श्रीमुख की आभा अति सुंदर, सुर नर उरग नेत्रहारी, जीत चुके हो सर्व रूप से जितने थे उपमाधारी। कहाँ कलंकी मलिन चंद्रमा, श्यामाकार समा लगता, द्युतिहीन दिन में हो जाता। ढाक पत्र उपमा पाता, ढाक पत्र उपमा पाता। पूर्ण चंद्र समकांतिमान हो, लंघन करते तीनों लोक, निर्मल गुण के वशीभूत हो, उन्हें न सकता कोई रोक। जहाँ भी चाहे वहाँ विचरते, सारे जग में है अधिकार, नहीं किसी में इतनी ताकत, उन्हें रोकने का अधिकार, उन्हें रोकने का अधिकार। विचलित ना कर सकी देवियाँ प्रभु के मन में तनिक विकार, अरे यहाँ आश्चर्य नहीं है, रह जाती है मन को मार। प्रलय काल की तेज आंधी से गिरी शिखर भी हिल जाता, उसी आंधी से मेरो पर्वत चलायमान क्या हो पाता, चलायमान क्या हो पाता। रहत धुआं के बाती तेल न, आप अलौकिक दीपक हो, प्रलय वायु भी बुझा न पाती, एक अनोखे दीपक हो। सदा प्रकाशित तीन लोक है, पता नहीं दिन है या रात, ऐसे अद्भुत दीपक हो तुम, आत्म प्रकाशित जग विख्यात, आत्म प्रकाशित जग विख्यात। अस्त कभी भी ना होते हो, ना राहु ही ग्रस पाता, बादल द्वारा कभी आपका प्रभाव नहीं रोका जाता। एक साथ बतलाते प्रभुवर तीन लोक का ज्ञान प्रकाश, दिव्य दिवाकर आप सूर्य हो, कर सकता ना दिव्य प्रकाश, कर सकता ना दिव्य प्रकाश। मोह महात्म हरने वाला सदा उदित जो रहता है, ना राहु ही ग्रस पाता और ना बादल ठक पाता है। तीनों लोक प्रकाशित करता, मुखड़ा इतना सुंदर है, ऐसा चंदा कभी न देखा। आप अलौकिक चंदा है, आप अलौकिक चंदा है। नाथ आपका मुख चंदा ही अंधकार हर लेता है, दिन में दिन कर रात कला मुख जरा काम नहीं आता है। धान्य खेत में पक जाने पर पवन उसे लहराता है, सघन मेघ जल भरे हुए तो नहीं काम फिर आता है, नहीं काम फिर आता है। तीनों लोक प्रकाशित होते, ज्ञान आप में शोभित जो, हरिहरादिक देवों में न
देख लिया। प्रशांत छवि मूरत जब देखी, तब मन ने संतोष किया। अन्य देव के दर्शन करके तुष्ट हुआ है मेरा मन। जन्म जन्म में सिवा आपके लुभा न पाता कोई मन, लुभा न पाता कोई मन। देखो इस संसार की नारी, जनती रहती शत संतान। आप समान पुत्र को जनती, माता होती एक महान। सभी दिशाएं जग में देखो, ताराओं को जनती है। पूर्व दिशा ही ऐसी होती, दिनकर को जो जनती है, दिनकर को जो जनती है। हे प्रभु तुमको मुनिगण माने, परम पुरुष आत्मनाशी। निर्मल दिनकर तेजस्वी, पद को पाते वे अविनाशी। सच्चे मन से करे पासना, तभी मृत्यु पर जय पाते। मोक्ष सुमार्ग यही कहलाता, अन्य मार्ग सब भटकाते, अन्य मार्ग सब भटकाते। संत पुकारे अचिंत्य अव्यय, प्रभु असंख्य आदि हो तुम। ब्रह्मा ईश्वर तुम अनंत हो, अनंग के तू आदि हो तुम। तुम योगीश्वर योग विशारद, एक अनंत अनेक हो तुम। ज्ञान स्वरूपी अमल जिनेश्वर, यथा नाम गुणधारी तुम, यथा नाम गुणधारी तुम। प्रभु आप में पूर्ण ज्ञान है, अतः बुद्ध कहलाते आप। शांति प्रदाता तीन लोक के, इसीलिए शंकर हो आप। रत्नत्रय के उपदेशक हो, जग के भाग्य विधाता हो। सब पुरुषों में उत्तम हो प्रभु, इसीलिए पुरुषोत्तम हो, इसीलिए पुरुषोत्तम हो। तीन लोक के दुख हरते हो, नमन करूं मैं बारंबार। भूमंडल के आभूषण हो, करो नमन मेरा स्वीकार। तीन लोक के परमेश्वर को, बार बार मैं नमन करूं। जीवों को शिवपुर पहुँचाते, नमन अनंतों बार करूं, नमन अनंतों बार करूं। जितने भी गुण थे इस जग में, आए प्रभु जब तेरे द्वार। इसमें विश्व में क्या हो सकता, सद्गुण बनते प्रभु आधार। दोष वहाँ जा कर के मिलते, जहाँ दोषों का होता वास। गुणवानों की शरण पाकर, गुण रहे फिर उनके पास, गुण रहे फिर उनके पास। उन्नत वृक्ष अशोक खड़ा है, निर्मल किरणों ही वाला। शुचि तन रूप बड़ा सुंदर है, सब जन मन हरने वाला। सूर्य बिंब जब निज किरणों को ऊपर जब फैलाता है, घने बादलों में घिर कर भी शोभा को वह पाता है, शोभा को वह पाता है। मणिरत्नों से जड़ित सिंहासन, अद्भुत शोभा पाता है। स्वर्ण समान कांति वाला वह तन, उस पर जब आता है। उदयाचल की चोटी पर जब बाल भानु वह आता है। किरण जाल फैला करके वह जग के तम को हरता है, जग के तम को हरता है। कुंद पुष्प के समान देखो, धुरते चमर अधिक सुंदर। स्वर्ण कांति में दिव्य देह जो, शोभा पाते अति मनहर। उदित चंद्र सम निर्मल झरने, झर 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 झरते हैं। स्वर्णमयी वह
सुंदर जो दिखते हैं, अति सुंदर जो दिखते हैं। मस्तक तीन छत्र शोभित है, चंद्र बिंब सम अति मन है। रोक रहा है सूर्य कांति भी, मोती झालर अति मन है। तीन छत्र तो यही बताते, तीन लोक के स्वामी हो, तीनों लोक विजेता प्रभु है। छत्रत्रय के धारी हो, छत्रत्रय के धारी हो। अति गंभीर मधुर शब्दों से दशों दिशाएं गूंज रही, त्रिभुवन के सब भव्य जनों को समाचार शुभ देते रही। धर्मराज प्रभु तीर्थंकर की जय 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 उद्घोष करे, नभमंडल में दुंदुभि तेरे यश का ही गुणगान करे, यश का ही गुणगान करे। पारिजात मंदार सुसुंदर, सुमेरु संतानक आदि, पुष्प गिराते देव सभी हैं, मंद वृष्टि होती न्यारी। कल्प वृक्ष के पुष्पों की तो वर्षा ऐसी लगती है, दिव्य वचन प्रभु तेरे जैसे पंक्तिबद्ध हो गिरती है, पंक्तिबद्ध हो गिरती है। प्रभु आपके प्रभावलय से भामंडल भी चमकता है, सूर्य बिंब की प्रभा रश्मि से यह तन अधिक दमकता है। त्रिभुवन के सारे पदार्थ भी लगते फीके फीके हैं, चंदा की भी शीतल किरणें प्रभु आगे सब फीके हैं, प्रभु आगे सब फीके हैं। स्वर्ग मोक्ष का मार्ग बताते, अन्य सभी भटकाते हैं। त्रिभुवन के प्रभु सब जीवों को धर्म राह बतलाते हैं। दिव्यवाणी प्रभु ऐसी तेरी सब भाषा में ढल जाती, सब जीवों का हित जो करती, भाषा सहज सरल होती, भाषा सहज सरल होती। चरण कमल विकसित जो होते, स्वर्णमयी वह लगते हैं। सूर्य प्रभा सम शोभित होते, नख अति सुंदर लगते हैं। विहार करते प्रभु आप जब, जहाँ जहाँ भी पग रखते, स्वर्णमयी कमला की रचना भक्त देवगण है करते, भक्त देवगण है करते। दिव्य देशना के अवसर पर वैभव अद्भुत प्रभु का था, अन्य को देवों में ना मिलता, ऐसा वैभव अनुपम था। घोर तिमिर का नाश करे जो प्रभा सूर्य की होती है, वैसी कांति कभी क्या भैया तारागढ़ में होती है, तारागढ़ में होती है। मद से झरते हुए झरने से कपोल चंचल मलिन हुए, भौरे जिस पर मंडराते हैं, गुनगुन मस्ती करते हुए। क्रोधासक्त हुआ यो हाथी, जब भी वह सन्मुख आवे, आश्रित आपके भक्त कभी भी उससे ना यह भय खावे, उससे ना यह भय खावे। बड़े बड़े उन सभी गजों के चीर दिए हैं गंडस्थल, द्युति सम मणि गज मुक्ताओं से पूर दिए हैं अवनीतल। जिन भक्तों ने आश्रय पाया, लेकर प्रभु की उन्नत ओट, भरे छलांगे सिंह भी भैया, कर सकता क्या उस पर चोट, कर सकता क्या उस पर चोट। तेज चले वह प्रलय पवन, जब फैल रही यह चारों ओर, आजू बाजू पर तिरछे अंगारे
सब ओर। पूर्ण विश्व को निगल रही वह जलती हुई अग्नि ज्वाला। प्रभु नाम से मंत्रित जल ही बने शांति की वह शाला, बने शांति की वह शाला। भरे क्रोध से उठा हुआ फण कंठ को किला मतवाला। लाल रक्त सम आँखें जिसकी ऐसा अहि है अति काला। नाम रूप की नाग दमनिया जो नर हृदय विराजे है। निर्भय होकर उसी नाग को लांघ लांघ कर जाते हैं, लांघ लांघ कर जाते हैं। रणभूमि में गज घोड़ों का भीषण होता कोलाहल। शत्रु पक्ष के राजाओं की सेना में हो कितना बल। नाम मात्र के उच्चारण से सेना क्षण में भग जाती। जैसे प्रखर सूर्य की किरणें अंधकार को डस जाती, अंधकार को डस जाती। भालों की नोकों से देखो गजदल कटे मरे सारे। झर झर झरता रक्त वहाँ पर वर्णन कौन करे सारे। आश्रय जिसने लिया आपका शत्रु पर वह जय पाता। सदा सदा वह यशोगान की धर्म ध्वजा को फहराता, धर्म ध्वजा को फहराता। जिस समुद्र की भीषण लहरें नक्र चक्र अधिक विकराल। बड़वानल से युक्त भयंकर डगमग करती नौका चाल। लहरों के जो बीच फंसे हैं जिनके बड़े बड़े जलयान। बिना किसी भय पार निकलते करते जब भी तेरा ध्यान, करते जब भी तेरा ध्यान। महाभयंकर रोग हुआ है रोग जलोदर सा भारी। जीने की आशा छोड़ी हो सहता पीड़ा अति भारी। हे प्रभु तेरे चरण धूल को अपने तन जो लगाता है। रोग रहित हो कामदेव सम सुंदर तन को पाता है, सुंदर तन को पाता है। नीचे से ऊपर तक जकड़ा हो तन मोटी सांकल से। जांघें जिनकी छिला गई हो उस बेड़ी के बंधन से। जो भी मानस प्रभु नाम की माला को जब जपता है। भवबंधन से मुक्त हुआ वह आनंदित हो जाता है, आनंदित हो जाता है। मदोन्मत्त गजराज केसरी दावानल अति भयकारी। सर्प भयंकर घोर युद्ध सिंधुदर पीड़ा भारी। इन सब अति भयों को तज कर निर्भय हो वह रहता है। नाथ आपके गुण स्तवन को प्रतिदिन जो भी करता है, प्रतिदिन जो भी करता है। हे जिनेंद्र प्रभु भक्ति भाव से गूंथी यह सुंदर माला। सुंदर सुंदर पुष्प मनोहर गुण धागा इसमें डाला। जो भी इस स्तुति को अपना कंठाभरण बनाते हैं। मानतुंग सम सुंदरतम वह मोक्ष महल को पाते हैं, मोक्ष महल को पाते हैं, मोक्ष महल को पाते हैं। खुरई नगर इस धाम में जब हुआ चातुर्मास। सावन शुक्ला नवमी को रचा भक्तामर खास। आदिनाथ के छाव तले मंदिर बहु प्राचीन। अर्पण जन को कर दिया सुधि पड़ो लव